हेलो गाइस, राधे राधे। आप सब कैसे हैं? हम ठीक अच्छे हैं। आप सब अच्छे हैं? अब तबीयत तो थोड़ी सही हुई है मेरी, सिर्फ खांसी नहीं बंद हो रही है। आप कोई दवा बताइए मेरी खांसी बंद हो जाए। बहुत परेशान है खांसते खांसते। बेटिया तुम्हें ही बता दो कोई दवा खांसी की। अभी नहीं, 2 साल बाद बताएंगे बुद्धू जब। हाँ, देखो वाकई ये 2 साल बताएंगे, मर हम अभी रहे, ये 2 साल बाद बताएंगे। कमेंट में आप लोग बताना ज़रूर खांसी के बारे में, क्या चीज़ इस्तेमाल करें खाने में। चावल वावल तो खाते नहीं, रोटी सिर्फ खाते हैं कि खांसी हमारी सही हो जाए। थैंक यू। सपोर्ट करना, लाइक करना प्लीज़। बहुत परेशान है गाइस।